रज़बल मजिम बस मज एक खामोश दोस्त के बारे में कुछ बताता हूँ आपको इन शाला आपको पसंद आएगा जवानी में इंसान बाप को शक की निगाह से देखता रहता है जैसे बाप को हमारे मसाइल तकलीफ़ों या ज़रूरतों का एहसास ही नहीं ये नए दौर के तकाज़ों को नहीं समझता कभी कभी हम अपने बाप का मुजना भी करना शुरू कर देते हैं इतनी मेहनत हमारे बाप ने की होती बचत की होती कुछ बनाया होता तो आज हम भी फलाँ की तरह आलिशान घर गाड़ी में घूम रहे होते कहाँ हो कब आओगे ज़्यादा देर ना करना जैसे सवाल इंतहाई फजूल और फालतू से लगते हैं स्वेटर तो पहना है कुछ और भी पहन लो सर्दी बहुत है इंसान सोचता है कि ओल्ड फैशन की वजह से वाल को बाहर की दुनिया का अंदाज़ा नहीं अक्सर औलादें अपने बाप को एक ही मैार परखती हैं घर गाड़ी प्लाट बैंक बैलेंस कारोबार और अपनी नाकामियों को बाप के खाते में डालकर ख़ुद सुरखरू हो जाते हैं हमारे पास भी कुछ होता तो कुछ अच्छे स्कूल में पढ़ते कारोबार करते इसमें शक नहीं औलाद के लिए आइडियल भी इनका बाप ही होता है लेकिन कुछ बातें जवानी में समझ नहीं आती या हम समझने की कोशिश नहीं करते इसलिए कि हमारे सामने वक्त की ज़रूरत होती है दुनिया से मुकाबले का भूत सवार होता है जल्द से जल्द सब कुछ पाने की जस्तजु में हम कुछ खो भी रहे होते हैं जिसका एहसास बहुत देर से होता है बहुत सी औलादें वक्ती महरूमियों का पहला ज़िम्मेदार अपने बाप को करार देकर हर चीज़ से बड़ी ज़िम्मा हो जाती हैं वक्त गुजर जाता है अच्छा भी बुरा भी और इतनी तेज़ी से गुजरता है कि इंसान पलक झपकते माजी की कहानियों को अपने इर्द गिर्द मंडलाते देखना शुरू कर देता है जवानी पढ़ाई नौकरी शादी औलाद और फिर वही स्टेज वही किरदार जो निभाने निभाते हुए हर लम्हा अपने बाप का चेहरा आंखों के सामने आ आकर बाप की हर सोच एहसास फिक्र परेशानी शर्मिंदगी और अजियत को हम पर खोल के रख देता है बाप की कभी कभी बिला वजह खामोशी कभी पुराने दोस्तों में बेवज़ह कह के अच्छे कपड़ों को ना पसंद करके पुरानों को फ़खर से पहनना खानों में अपनी सादगी पर फखर, कभी कभी सर झुकाए अपने छोटे छोटे कामों में मगन होने की वजह कभी बगैर वजह थकावट के बहाने सर शाम बत्ती बजाकर कर लेट जाना नजरें झुकाए इंतहाई महवियत से डूब कर कुरान की तलावत करना समझ तो आना शुरू हो जाता है लेकिन बहुत देर बाद जब हम ख़ुद रातों को जाग जाग कर दूसरे शहरों में गए बच्चों पर आयतल कुर्सी के दायरे फूंकते हैं जब हम सर्दी में वजू करते हुए अचानक सोचते हैं पूछ ही लें बेटा आपके यहाँ गर्म पानी आता है जब कहर की गर्मी में जूम कूलर की खनक हुआ बदन को छूती है तो पहला एहसास जो दिल और दिमाग में हलचल सी मचाता है वो कहीं औलाद गर्मी में तो नहीं बैठी जवान औलाद के मुस्बिल शादियों की फ़िक्र हज़ार ताने बाने जोड़ता बाप थक हार कर अल्लाह और उसकी पाक कलाम में पना ढूंढता है तब याद आता है हमारा बाप भी एक एक हर्फ एक एक आयत पर रुक रुक कर बच्चों की सलामती खुशी बेहतर मुस्तकबिल की दुआएं ही करता होगा हर नमाज के बाद उठे कप कपाते हाथ अपनी दुआओं को भूल जाने जाते होंगे हमारी तरह हमारा बाप भी एक एक बच्चे को नमनाक आँखों से अल्लाह की पनाह में देता होगा सरे शाम कभी कभी कमरे की बत्ती बुझाकर इस फिक्र की आग में जलता होगा कि मैंने अपनी औलाद के लिए बहुत कम किया औलाद को बाप बहुत देर से याद आता है इतनी देर से कि हम इसे छूने महसूस करने इसकी हर तलखी अजीय फिक्र का इजाला करने से महरूम हो जाते हैं ये एक अजीब एहसास है जो वक्त के बाद अपनी असल शक्ल में हमें बेचैन ज़रूर कर देता है लेकिन ये हकीकतें जिन पर बरव्त अया हो जाती हैं वही खुशकस्मत औलादे हैं औलाद होते हुए हम समझते हैं बाप का छोटा प्यार करना बाप का छूना प्यार करना दिल से लगाना ये तो बचपन की बातें हैं बाप बनकर आंखें भीग जाती हैं पता नहीं बाप ने कितनी दफ़ा दिल ही दिल में हमें छाती से लगाने को बाजू खोले होंगे हमार प्यार के लिए इसकी होंठ तड़पे होंगे और हमारी बेबाक जवानियों ने उसे ये मौका नहीं दिया होगा हम जैसे दरमियाने तबके के सफेद पोश लोगों की हर ख्वाहिश हर दुआ हर तमन्ना औलाद से शुरू होकर औलाद पर ही ख़त्म हो जाती है लेकिन कम ही बाप होंगे जो ये एहसास अपने औलाद को अपनी ज़िंदगी में दिला सके होंगे ये एक छुपा मीठा मीठा दर्द है जो बाप अपने साथ ले जाता है औलाद के लिए बहुत कुछ करके भी कुछ ना कर सकने की एक खलिश आखिरी वक्त तक एक बाप को बेचैन रखती है और ये सब बहुत शिद्दत से महसूस होता है जब हम बाप बनने बनते हैं बुढ़ापे की दहलीज पर कदम रखते हैं तो बाप के दिल का हाल जैसे कुदरत हमारे दिलों में मुंतकिल कर देती है औलाद अगर बाप के दिल में अपने लिए मोहब्बत को खुली आँखों से वक्त पर देख लें तो शायद इसे यक़ीन हो जाए कि दुनिया में बाप से ज़्यादा औलाद का कोई दोस्त नहीं होता अपना बहुत बहुत ख्याल रखें स्पेशल थैंक्स टू ऑल डैड्स इन दर्ल्ड एंड स्पेशल लव टू ऑल दर्ल्ड and biggest love for my dad.